Students, standard 5, today we are going to science, chapter 6, name is solid, liquid and gases, okay. So, first of all we should know matter. What is matter? Matter. Anything that occupies space or has volume and weight also, that is called matter. Okay, so all things living or non-living made up of things, you know. So there are three states of matter: solid, liquid and gases. For example, water. Water exists in all the three states. One is solid, that is we call ice. Okay. And second one is liquid, we call it water. And gaseous, third one, that is the water vapor states. Okay. Now come to the molecule. This one, molecule. Okay. What is molecule? All matter is made up of teeny molecules. Molecules is the smallest unit of a substance that has all the properties of the substance. For example, water molecule. Water molecule has all the properties of water. Okay. Now, molecule, then atoms. Atoms kya cheez hai? Molecules can be further split into smaller units called atoms. At the smallest components of the element, atoms from the building blocks of matter. So these are very teeny, bahut chota, and cannot be seen with naked eyes. Khali aankhon mein usko dekhna muskil hai. So atoms usually do not exist freely in nature. They occur in combined states. Okay. So now come to the point, states of matter. This one, states of matter. ये क्या है? Now there are three traditional states of matter. वही solid, liquid and gases. Okay. So these are the traditional. In solid, the molecules are closely packed. Solid चीज में जो है उसमें molecule बहुत सट के रहते हैं. You can see in your book solid. देखो उसमें molecule जो green color का है वो कितना लगा लगा के सट के वो है. Then liquid क्या है? Liquid थोड़ा loose point पे रहता है. In a liquid the molecules are less closely packed as compared to the solids. Like gas. Gas पे क्या है? बहुत दूर दूर में रहता है. Gas है, gas में भी molecule है, वो अलग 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 रहते हैं. Molecules are very loosely packed. Okay. Now change of states. Matter can change its form on heating and cooling. दो, गर्म करने से और ठंडा करने से इसका चेंज होता है. और किसका? मैटर का. कैसे? देखो एवापोरेशन. द चेंज ऑफ लिक्विड, द चेंज ऑफ लिक्विड इन टू इट्स गैसियस स्टेट्स ऑन हीटिंग इज कॉल्ड एवापोरेशन. इफ वी टेक द एग्जाम्पल ऑफ वाटर, वाटर का एग्जाम्पल लेंगे तो व्हेन इट इज हीटेड इट गेट्स कन्वर्टेड इन टू वाटर वेपरस. ड्यू टू हीट वाटर मॉलिक्यूल स्टार्ट मूविंग फास्टर, बहुत जल्दी, एंड मूव अवे फ्रॉम ईच अदर, अलग अलग एक करके दूसरों को रहता है. सो दे एस्केप इन द एयर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर एंड कैन मूव मच मोर फ्रीली. पूरा गैस का पोजिशन में मॉलिक्यूल जो है वो अलग अलग आराम से उन लोग घूमते हैं. कंडेंसेशन. कंडेंसेशन क्या चीज़ है? देखो व्हेन ए गैस इज वेपर इज कूल्ड, पूरा ठंडा हो जाता है, एंड इट कंडेंसेस टू फॉर्म इट्स लिक्विड स्टेट. जैसे बादल गैस है, वो जब ठंडा हो जाता है फिर किस पे आता है? लिक्विड में आ जाता है, बारिश होता है.
if we condense water vapor, it will convert into what? Water. Okay. So this happens because on cooling, the movement of water molecules in stream becomes slower. They start moving closer to each other, and the intermolecular bonds become stronger. The molecules come closer and form water, liquid, that is liquid. So the change of gaseous state to liquid state on cooling is called what? Condensation. Melting. Melting kya cheez hai? The change state from solid to liquid due to heating is called melting. Next one is freezing. Freezing kya cheez hai dekho? चेंज ऑफ लिक्विड टू सॉलिड, ये था सॉलिड टू लिक्विड कौन मेल्टिंग, और ये है लिक्विड टू सॉलिड स्टेट ऑन कूलिंग, वो था हीटिंग करने से, ये ठंडा करने से कूलिंग, इट इज कॉल्ड फ्रीजिंग. व्हेन वाटर इज कोल्ड, कोल्डेड, द मूवमेंट ऑफ इट्स मॉलिक्यूल स्लो डाउन, द मॉलिक्यूल्स कम वेरी क्लोज टू ईच अदर एंड गेट अरेंज इन टू ए रिज शेप टू फॉर्म आइस. ठंडा होने से वो आइस हो जाता है. नाउ सॉल्यूशन. सॉल्यूशन क्या चीज है? ए मिक्सचर ऑफ टू और मोर सब्सटेंस, इट इज नोन एज सॉल्यूशन. द सब्सटेंस दैट इज डिजॉल्व इज नोन एज ए सॉल्यूट, एंड द लिक्विड इट इज डिजॉल्व इन द इन इज व्हाट नोन एज सॉल्वेंट. ये है सॉल्यूट और ये है सॉल्वेंट. अभी सॉलिड्स इन लिक्विड्स कैसे होता है देखो. We know that sugar, चीनी जो है, नमक, salt and many other more solids are soluble in water, पानी में वो मिल जाता है. But do you have any idea why do some liquid solids get dissolved, disdissolved in water, जैसे कि तैसे रह जाते हैं. So when we dissolve a solid in water, their molecules find space between द मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर. ओके, इसको समझे ना, सॉलिड्स इन लिक्विड्स. देन देर आर सम लिक्विड्स दैट डिजॉल्व्स इन वाटर, सो दीज लिक्विड्स आर कॉल्ड मिसेबल लिक्विड्स. ऑन द अदर हैंड द लिक्विड्स दैट डू नॉट डिजॉल्व इन वाटर, इट इज कॉल्ड इमिसेबल. ओके, नाउ गैसेस इन लिक्विड्स. वी नो aquatic animals like fish use oxygen dissolved in water. पानी में रहते हुए भी उन लोग का breathing जो है चलता है. So water in the rivers, seas and oceans has oxygen and nitrogen dissolved in it, both दोनों. So how can we show that a gas is dissolved in water? Let us see. You can see the bubbles on the sides of a pond and at the bottom of the water. These bubbles are formed due to the presence of gas in water. As the temperature increases, the gas molecules try to escape from the water. So this is forming bubbles. Okay. The freeze in carbonated drinks is due to carbon dioxide gas escaping from the liquid. ओके, नाउ कम टू द चेंज. चेंज कैसे होता है देखो, एक है फिजिकल चेंज एंड अनदर इज केमिकल चेंज. फिजिकल चेंज क्या है? ए चेंज इन मैटर फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर विदाउट ए चेंज इन इट्स केमिकल कंपोजिशन, इट इज कॉल्ड व्हाट? ए फिजिकल चेंज. दिस इज वेरी टेम्पोररी एंड इट कैन बी रिवर्स्ड. फॉर एग्जाम्पल, ice can be changed into water, water by heating it, and water on can be changed into ice by freezing. So these are the features. Physical change is a temporary change and it can be reversed. It is change where the physical properties of the formed substance, these are different from the original one,
बट केमिकल प्रॉपर्टीज रिमेन देयर सेम, केमिकल जो है वो ऐसे ही रहेगा. नाउ केमिकल चेंजेस क्या है, देखो व्हाट हैपेंस व्हेन वी यू बर्न ए पेपर और ए कुक वेजिटेबल्स, इट कैन क्या कैन यू गेट द पेपर बैक फ्रॉम इट्स अस और द रो वेजिटेबल फ्रॉम द कुक्ड वंस. एक बार खाना बनाने के बाद वो जैसा था पहले ग्रीन जो कच्चा था वो फिर आएगा क्या, वो नहीं आएगा. वैसे एक पेपर को हम लोग अगर आग लगा देंगे तो ये आस हो जाएगा, पूरा नष्ट हो जाएगा, लेकिन वो पहले जैसा था वैसा नहीं मिलेगा. ओके, सो द चेंज इन मैटर वेयर वी गेट ए न्यू सब्सटेंस एंड कैन नॉट गेट बैक द ओरिजिनल वन, इट इज कॉल्ड केमिकल चेंज. सो केमिकल चेंज इट इज ए परमानेंट चेंज एंड इट कैन नॉट बी रिवर्स्ड. इट इज ए चेंज वेयर द प्रॉपर्टीज ऑफ द फॉर्म्ड सब्सटेंस आर डिफरेंट फ्रॉम द ओरिजिनल वन, पहले जैसा था उससे अलग हो जाता था. एक्सपेंशन एंड कंस्ट्रक्शन, व्हेन वी हीट ए सब्सटेंस इट जनरली एक्सपांड्स, दैट इज ऑन हीटिंग द साइज ऑफ द सब्सटेंस इंक्रीजेस, द इंक्रीज इन साइज इन द फॉर्म ऑफ वॉल्यूम और लेंथ और एरिया इट इज कॉल्ड एक्सपेंशन. ओके, ऑन हीटिंग, हीट करने से क्या है, ए सब्सटेंस द मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीजेस एंड द स्पेस बिटवीन देम ऑल्सो इंक्रीजेस लीडिंग टू एक्सपेंशन. फॉर एग्जाम्पल एक तो देखो, समटाइम्स व्हेन वी आर नॉट एबल टू ओपन ए न्यू बॉटल ऑफ जाम, वी डिप द मेटालिक लीड कवर जिसको बोलते हैं ऑफ जाम्स बोटल इन हॉट वाटर सो दैट इट एक्सपांड एंड ओपन इजीली. ऑन द अदर हैंड व्हेन वी कूल ए सब्सटेंस देयर इज ए व्हाट डिक्रीजेस इन इट्स साइज, दिस डिक्रीजेस इन साइज इज नोन एज कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मैटर. ऑन कूलिंग द मोमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ मैटर स्लोज डाउन, दे बिकेम क्लोज टू ईच अदर एंड स्पेस बिटवीन देम डिक्रीजेस, सो दिस सब्सटेंस गेट कॉन्ट्रैक्टेड. ओके, इट इज इट हैज नाउ फिनिश्ड. नेक्स्ट क्लास वी शैल डिस्कस अबाउट soil erosion and conservation. Okay, thanks.